देखिए दोस्तों, ये मैं एम्पलीफायर कबाड़े से उठा के लाया था। इसकी आईसी मैंने काट के निकाल दी है। अब देखिए सफाई करके इसमें आईसी लगाते हैं, फिर देखते हैं चालू होता है या नहीं। तो दोस्तों, ये रही अपनी 4440 की आईसी। अब इसको लगाते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों, ये बॉडी थोड़ा दिक्कत करेगी अभी। इसको पहले बना लेते हैं। तो गाइस, ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, इसलिए थोड़ा वीडियो को पॉज करते हैं कि आप वीडियो को स्किप नहीं करेंगे तो वीडियो पूरी अच्छी तरह से समझ में आ जाएगी। तो देखिए दोस्तों, इसमें नीचे प्लस का तार टूटा हुआ है जो मेन आईसी में जाता है। अब इसको पहले सोल्डरिंग करेंगे, इसके बाद आगे फिर देखते हैं क्या कमी है, उसको भी बनाएंगे। ये रही अपनी मेन ऑडियो की तार जो इनपुट होती है। तो दोस्तों, इसमें कार्ड तो है नहीं है, इसलिए मेरे पास पुराना पड़ा है, मैं इसी को लगाऊंगा। हमारा एम्पलीफायर तो ऑन हो चुका है। अब इसमें गाने प्ले करके देखते हैं क्या होता है। दोस्तों, आप लोग सुन रहे होंगे कि इसमें थोड़ा हमिंग टाइप में कुछ आ रहा होगा। ये अभी बॉडी में बराबर प्लेट कसी नहीं है। जब ये बोर्ड कस जाएगा तब हमिंग खत्म हो जाएगी। तो दोस्तों, इस ब्लूटूथ पैनल को और 4440 बोर्ड को आराम से फटाफट से टाइट करते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। और वीडियो को थोड़ा मैं पुश करता हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा, वीडियो लंबी हो जाएगी।
सो दोस्तों फाइनली हमारा एम्पलीफायर बोर्ड फुल तरीके से कंप्लीट हो चुका है। अब इसकी हम आप लोगों को टेस्टिंग दिखाएंगे। तो दोस्तों आप लोग इसी तरह से कबाड़ी से एम्पलीफायर ला करके घर पर आराम से बना सकते हैं। तो वीडियो करते हैं अब एंड। अगर आप लोगों को हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए।